टेक्नो पोवा 4 साउंड टेस्ट, स्पीकर टेस्ट एंड 4K वीडियो टेस्ट। तो वैसे मैं करते राइट। तो अभी यहाँ पर मैं इसके जाता हूँ एंड यहाँ पर मैं कोई भी एक हिंदी ऑडियो को प्ले करता हूँ। तो अभी यहाँ पर मैं टेक्निकल गुरुजी का एक वीडियो है, इसे प्ले करता हूँ एंड यहाँ पर मैं कोई भी एक रैंडम सा वीडियो का प्ले करता हूँ। तो यहाँ पर प्ले करते हैं ये रैंडम सा वीडियो। अब कह रहे हैं कि वो अहमदाबाद में रहते हैं और फोन सैमसंग गैलेक्सी M33 5G है। उन्हें जियो का वेलकम ऑफर आया पर उपयोग नहीं कर पाते नेटवर्क चेंज की वजह से। 5G में उनका है जियो। भाई अगर आपको जियो का वेलकम ऑफर। तो ये था इसका हिंदी ऑडियो एंड यहाँ पर भी प्ले करते हैं एक इंग्लिश ऑडियो को और चेकआउट करते हैं। तो जो पहले प्ले किया था वो हिंदी ऑडियो था, यहाँ पे प्ले करते हैं इंग्लिश ऑडियो। He's something that a fitness type would be looking for. You see this guy, he's a little bit sweaty. Canals, your eardrums remain available to external noise. And the other side of it is some people are sensitive to just having stuff in their ears. These sit on the outside. 9th generation owned conduction tech. So they've been at it for a little while. Turbo pitch technology for it. तो यहाँ पर भी अगर आप चेकआउट करोगे साउंड थोड़ा सा लिटिल बिट ऑफ ठीक ठाक आ रहा। अब यहाँ पे फाइनली प्ले करते हैं इंग्लिश म्यूजिक को एंड यहाँ पे चेकआउट करते हैं इंग्लिश म्यूजिक में।